गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। इंग्लिश में करेंगे हम लुक एंड राइट। डेट डालेंगे 2/2/21। पहले पिक्चर है हैट। हैट की स्पेलिंग क्या है? HAT हैट। कैन CAN कैन। लिप LIP लिप। पिन PIN पिन। पिल पिल माने क्या होता है? दवाइयाँ। PILL पिल। रेड RED रेड। एग EGG एग माने अंडा। TEN टेन माने 10। ROD रॉड रॉड माने क्या होता है? डंडा। डॉट माने DOT डॉट माने क्या होता है? बिंदु। पॉड POD पॉड मटर के दानों को क्या बोलते हैं? पॉड। BAT बैट बैट माने बल्ला। LOG लॉग लकड़ी का लट्ठा। सन SUN सन सन माने सूरज। HUT हट हट माने झोपड़ी। BUN बन बन किसको बोलते हैं? ब्रेड होती है जिससे केक बनाया जाता है।